ला चाचा उठाओ बाल्टिया। नीचे उस्ताद जल्दी काढू यार। उठाओ उस्ताद। अरे देख खाई के भाव इतना जल्दी हमरे लगा थी। अरे खसिया नहीं रुका था। नहीं रुका था, पता नहीं कौन खांसी हो तू। दवाई लेने अरे वहाँ कहाँ गए बाबू? अब तो गिरे रहे। अरे यार तो कौन खांसी में 3-4 दिन से सही नहीं हुआ था। और क्या लावे बताओ। अरे अगेन जल्दी आओ। अरे उतार, वहाँ कहाँ फंस गए बाबू? उतार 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 उतार। अरे उस्ताद पूरी तरह फंस गए। अरे उतर बहुत और कमन खांसी हुआ। अरे उस्ताद दब गया बीचों बीच। अरे तुम उतरना काहे लगा है? चल यहाँ है उस्ताद। अरे वहाँ कहाँ चला गया बाबू? रुक जा, वहीं रहे। पकड़ो। उतर उतर। कहाँ गए बाबू? अरे हम ऊपरा बलाए का अपना नीचा भाग ही गए। अरे कहाँ गए? चले गए यार। उतर बाबू, उतर ही। खतरा बाहर घुसर जाइए अब। अच्छा तो तुम कैसे उतर बे? उतर उतर, हाँ उतर उतर। छोड़। अरे बाप हो गाड़ी में चोटाई गई। सुनो सुनो तुम यार, हम यही बाहर मत छोड़ी आई। कहाँ गए हो चाचा? चाचा चाचा अरे गए नीचे वहाँ कहाँ करत हो यार तू? अरे बाप हो। अरे वहाँ कहाँ चबदा हो? छोड़ो यार, छोड़ो। अरे माफ कर चाची, माफ कर दो, माफ कर दो चाची। चलो यार तू भाग लियो भाग लियो। अरे तुम्हें कौन जरूरी हो ऊपर आ जाए के? अरे हम जानत रहन रे। अरे जानन नहीं रहो, 76 लगाई दे तो गणिया उड़िया फाड़ जाए, पूरा जिंदगी जलिए मैं। भाग चल भाग चल।